स्वागत है जी आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो अंदर। तो कैसे हैं आप लोग? सच हो गई। तो भाई पिछली वाली वीडियो में हमने टर्बो की फिटिंग जो है वो कर दी थी कंप्लीट पूरी। टर्बो फिट कर दी थी हमने अपने ट्रैक्टर में, और अभी तक टर्बो लगाने के बाद ट्रैक्टर का हमने बाहर नहीं निकाला ना इसकी टेस्टिंग लिए। तो आज मेरे पास फ़ोन आया एक भाई का, तो उसका हिंदुस्तान ट्रैक्टर है शायद, तो वो फंस गया है ईंटा की ट्राली लेके। तो एक रैंप है बहुत ऊंची, तो उस पर नहीं चढ़ रहा, तो ये ट्रैक्टर लेके वो फंस गया। तो इसको लेके चलेंगे 50-75 को। इस बार आज हम अपने 50-50 डी को नहीं लेके जा रहे, 50-75 को लेके चलेंगे उस ट्राली को निकालने के लिए। तो टूचन वगैरह सब कुछ हमने डाल लिया ट्रैक्टर में, और टूचन तो हम लेके नहीं जाएंगे, शायद वहीं पे होगा। तो इसको लेके चलते हैं और इसका पावर देखते हैं कितनी पावर लगाता है, ट्राली चढ़ा पाता है या नहीं। आप सभी बने रहना वीडियो में और देखना इसकी पावर कितनी लगाएगा, क्या कैसा रिस्पॉन्स है ट्रैक्टर का। मुझे उम्मीद है कि ये 50-50 डी से पावर ज़्यादा लगाएगा, क्योंकि उसमें टर्बो नहीं है। हमने अभी फ़िलहाल टर्बो निकाल दी है, इसमें टर्बो लगी हुई है, तेल भी घुल रहा है इसका सारा का सारा इंजन का काम हुआ है। तो चलते हैं फटाफट से ट्रैक्टर को लेके।